The Paytm saga has been going on for quite some time now. There are speculations and uncertainty about the future of Paytm services, especially its UPI services. So amidst all this speculation, there was a news couple of days before, there was a news that the parent company of Paytm, that is the 197 Communication Limited, उन्होंने apply किया है, उन्होंने request किया है to the NPCI, National Payment Corporation of India, to give them the status of TPAP. TPAP क्या है? It is a third party, it stands for third party application provider. So ये अभी कुछ ही दिन पहले ये news आया. So in this video, we will look into few of the terms related to UPI, जो important है from the examination perspective. For example, TPAP क्या है? इसके अलावा, in the end, we will also look into the future of Paytm services, its UPI services. What lies ahead now? So let us start. तो सबसे पहले हम समझते हैं some of the components of UPI system. तो सबसे पहले जो पहला और सबसे important component है, that is the NPCI, National Payment Corporation of India. NPCI एक body है, जो कि RBI और IBA, owned by RBI and IBA, ठीक है? Reserve Bank of India और Banking Association जो है, उनके through owned है ये NPCI organization जो है, ठीक है? और इन्होंने ही 2016 में they had developed this UPI. UPI stands for Universal Payment Interface. तो आप और हम सब UPI use करते हैं, we almost make UPI transaction almost every day, ठीक है? तो UPI को develop किसने किया? NPCI ने किया. So they are the owners and they operate this system. UPI system, UPI जो है, उन्हें उसे operate और on कौन करता है? NPCI करता है. उसके अलावा they also make regulations. क्या regulations होंगे UPI से related? Compliance ensure करते हैं, यानी जो भी apps हैं, third party apps हैं या जो banks हैं, जो UPI system का जो part है, उन्हें कौन-कौन से rules follow करने हैं, तो वो भी ensure करता है आपका NPCI. इसके अलावा approval देना हुआ, auditing हुआ, ये सब काम NPCI का है. तो NPCI is the most important body in terms of operations of UPI. उसके बाद जो next important body है, जो next important component है, they are the PSPs. PSP क्या है? Payment Service Providers. तो basically these are the banks. SBI हो, ICICI हो, कोई भी bank हो. तो जब भी आप UPI किसी UPI app पे registration करते हैं, तो you need a bank account. ठीक है? वो कोई भी किसी भी bank में आपका account हो सकता है. तो ये जो bank है, these are called Payment Service Providers. ठीक है? They are the banking platforms. ये banking facilities provide करती हैं. तो इनका हो सकता है इनका अपना UPI app हो, या फिर ये third party app से app के help से आपको UPI services, UPI transaction provide करते हैं, ठीक है? अब इसके ये इसका काम और क्या है? Authentication करना, ठीक है? तो जब भी आप किसी UPI app पे register करते हो, तो आपको bank की details डालने पड़ते हैं और further जो bank है वो authenticate करता है, ठीक है? तो ये था दूसरा component, PSP. उसके अलावा NPCI और PSP दोनों जो है guidelines भी issue करते हैं for the third party applications. तो अब हम देखेंगे third party applications क्या है, which is the most important part of this video. थर्ड पार्टी एप्लीकेशन प्रोवाइडर, ये है आपका तीसरा कंपोनेंट, ठीक है? तो बेसिकली दीज आर दी एप्स, जो थर्ड पार्टी एप्स आप यूज कर रहे हो सकता है आप गूगल पे, Amazon पे या फोन पे, ऐसे एप्स, ऐसे कोई भी एप्स आप यूज कर रहे हो, तो दीज आर दी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन प्रोवाइडर. ये क्या करते हैं? ये आपको UPI सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं और इनका क्या होता है कि दे आर इंटरलिंक्ड विद PSPs, वो बैंक से लिंक्ड होते हैं, उन्हें स्पॉन्सर बैंक्स कहते हैं, और फिर उनके हेल्प से ये आपको जो यूपीआई इंफ्रास्ट्रक्चर है वो प्रोवाइड करते हैं, आपको यूपीआई ट्रांजैक्शन करने में ये हेल्प करते हैं, ठीक है? तो दे वर्क विद पेमेंट सर्विस प्रोवाइडर्स एंड बैंक्स, ठीक है? और ये काफी जरूरी है किसी भी यूपीआई ट्रांजैक्शन को होने के लिए, किसी भी यूपीआई प्लेटफॉर्म को काम करने के लिए दे नीड अ थर्ड पार्टी एप्लीकेशन प्रोवाइडर, ठीक है? तो ये काफी जरूरी है, इट इज इंडिस्पेंसिबल फॉर यूपीआई ट्रांजैक्शन. तो अब हम समझते हैं कि अभी जो Paytm ने जो रिक्वेस्ट किया है NPCI का, ये क्या है, इस रिक्वेस्ट का क्या मीनिंग है? तो बेसिकली Paytm ऐप जो है वो अभी तक दे वर यूजिंग अ थर्ड पार्टी एप्लीकेशन प्रोवाइडर, इट वाज Paytm पेमेंट बैंक, वो ये यूज कर रहे थे फॉर देयर यूपीआई ट्रांजैक्शन, ठीक है? ये क्या है, ये दिस वाज एन एसोसिएट कंपनी ऑफ 197 कम्युनिकेशन लिमिटेड. 197 कम्युनिकेशन इज द पैरेंट कंपनी. तो अभी तक वो यूज कर रहे थे पेमेंट Paytm पेमेंट बैंक लिमिटेड, ठीक है? PPBL दे वर यूजिंग दिस फॉर Paytm बैंक ऐप, ठीक है? So this was acting as the TPAP, ठीक है, for Paytm Act. तो अभी क्या हुआ कि अभी recently RBI ने order issue किया that 15 मार्च तक ये जो आपका Paytm Payment Bank है, इसे they have to shut down their operation due to some non-compliance, ठीक है? तो अब 15 मार्च तक ये इन्हें shut down करना है, जो Payment Bank है, Paytm Payment Bank है, और बिना Paytm Payment Bank के जो Paytm apps है उसके थ्रू UPI ट्रांजैक्शन नहीं हो सकता. हमने देखा कि UPI ट्रांजैक्शन होने के लिए थर्ड पार्टी एप्लीकेशन प्रोवाइडर जरूरी है,
और अगर अगर पेटीएम पेमेंट बैंक बंद हो जाएगा तो फिर पेटीएम से आपका यूपीआई ट्रांजैक्शन नहीं हो पाएगा. इट कैन नॉट ऑपरेट विदाउट अ टीपीएपी. ठीक है, और ये टीपीएपी कौन है पेटीएम के लिए? इट इज़ दी पेटीएम पेमेंट बैंक लिमिटेड, पीपीबीएल. ठीक है, तो अगर ये शटडाउन हो जाता है तो पेटीएम ऐप से यूपीआई ट्रांजैक्शन नहीं किया जा सकेगा. तो अब अगर आप आसपास अपने देखोगे तो आपको जितने भी वेंडर्स दिखाई देंगे आसपास जो भी सामान बेच रहे हैं, ज़्यादातर लोग अभी पेटीएम का ही सर्विस यूज़ कर रहे हैं, पेटीएम के यूपीआई को यूज़ कर रहे हैं वो फॉर ट्रांजैक्शन. तो अब अगर ऐसा होता है तो ये सारे जो भी जो पेटीएम का जो भी सर्विस प्रोवाइड कर रहा है यूपीआई सर्विसेज वो बंद हो जाएगा. तो इससे बचने के लिए 197 ने क्या किया, इट हैज़ रिक्वेस्टेड इट द स्टेटस ऑफ टीपीएपी. तो अब 197 जो पैरेंट कंपनी है, इट वांट्स द टीपीएपी स्टेटस फॉर पेटीएम ऐप. तो इसके लिए उन्होंने एनपीसीआई से रिक्वेस्ट किया है. तो अगर पेटीएम पेमेंट बैंक बंद हो जाती है देन दिस थर्ड पार्टी एप्लीकेशन प्रोवाइडर जो टीपीएपी स्टेटस है दे 197 वांट्स इट फॉर इटसेल्फ. ठीक है, कि अब ये बन जाए द टीपीएपी फॉर पेमेंट पेटीएम. ठीक है, और इसके लिए उन्होंने NPCL से अप्रूवल मांगा है. हमने देखा था कि ऐसा कोई भी अप्रूवल अगर किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को चाहिए तो उसके लिए हमें NPCI की अप्रूवल चाहिए होगी. सो इसीलिए 197 कम्युनिकेशन लिमिटेड ने ये रिक्वेस्ट किया है NPCI को कि वो उसे TPAP का स्टेटस दे दे. तो अब देखते हैं कि इसका क्या इम्प्लीकेशन हो सकता है एंड वट लाइज अहेड फॉर पेटीएम. सो इन केस अगर NPCI अप्रूव करता है ये रिक्वेस्ट तो उसके बाद क्या होगा? तो सबसे पहले जितने भी UPI हैंडल हैं जो कि @paytm जिनमें है या जो एंड करते हैं @paytm से, उनको आप दूसरे थर्ड पार्टी एप्लीकेशन पे माइग्रेट करवाना होगा. तो अगर आप अपने UPI ID को अपने ध्यान से देखा होगा तो उसके एंड में देर इज़ लाइक @ICICI @HDFC ऐसे बैंक्स के नाम होते हैं, ये हैंडल होता है UPI हैंडल. तो अगर आपके UPI हैंडल में @paytm है एंड में तो आपको आप दूसरे प्लेटफॉर्म पे माइग्रेट किया जाएगा जो भी नया थर्ड पार्टी एप्लीकेशन होगा. उसके बाद ये भी NPCI का ये भी ऊपर से एक ऑर्डर आया है कि रेगुलेशन है कि कोई भी न्यू यूज़र ऐड नहीं किया जा सकता. ये जो नया थर्ड पार्टी एप्लीकेशन होगा वहाँ कोई भी नया यूज़र ऐड नहीं किया जा सकता अनटिल ऑल द प्रीवियस यूजर्स हैव बीन माइग्रेटेड टू दिस न्यू प्लेटफॉर्म. तो जब तक सारे यूजर्स जिनका हैंडल है @paytm उनको माइग्रेट नहीं कर लिया जाएगा तब तक कोई भी नया यूज़र ये जो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन होगा नया पेटीएम का वो ऐड नहीं कर सकता है. उसके बाद अगर हम आगे देखें तो NPCI में फैसिलिटेट सर्टिफिकेशन ऑफ 4-5 बैंक्स एज PSP बैंक. तो कोई भी UPI प्लेटफॉर्म है दे नीड स्पॉन्सर बैंक्स. जैसे कि अगर गूगल पे की बात करें तो दे हैव लाइक ICICI बैंक और HDFC बैंक या SBI है. तो उसी तरह से कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है दे नीड सम स्पॉन्सर बैंक और वो फैसिलिटेट कौन करता है? NPCI करता है. ठीक है, तो अब ये जो नया थर्ड पार्टी एप्लीकेशन बनेगा इसके लिए भी जो फैसिलिटेट होगा बैंक जो PSP चाहिए होंगे वो NPCI ने इट हैज़ डिसाइडेड टू फैसिलिटेट 4-5 स्पॉन्सर बैंक्स. ठीक है, अब NPCI का ये मैंडेट आया था कुछ साल पहले आया था कि जो भी लार्ज TPAP हैं यानी जो भी बड़े थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस हैं जो UPI ट्रांजैक्शंस प्रोवाइड करवा रहे हैं उनको दे हैव टू पार्टिसिपेट इन UPI थ्रू अ मल्टी बैंक मॉडल. ठीक है, ये मल्टी बैंक मॉडल क्या है कि बेसिकली कोई भी UPI प्लेटफॉर्म होगा कोई भी थर्ड पार्टी होगा दे हैव टू ऑपरेट बाई अ मल्टी बैंक मॉडल यानी उन्हें मल्टीपल स्पॉन्सर बैंक्स चाहिए. वो एक बैंक के थ्रू नहीं ऑपरेट कर सकते. जैसे अभी गूगल पे का मैंने एग्जाम्पल लिया कि कैसे वहाँ पे 3-4 बैंक्स के साथ उनका लिंकअप है जो कि PSPs है. ठीक है, फॉर गूगल पे. और ये NPCI का मैंडेट आया था कुछ साल पहले. बेसिकली वैसे थर्ड पार्टी एप्लीकेशन जिनका कि पर मंथ का जो UPI ट्रांजैक्शन का वैल्यू है इट इज़ ग्रेटर देन 5% ऑफ टोटल UPI इकोसिस्टम. ठीक है, तो पेटीएम जैसी जो ऐप है इसका काफ़ी ज़्यादा वैल्यू है UPI ट्रांजैक्शन का पर मंथ. तो ऐसा जो भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है जिसका साइज बड़ा है जिसका टोटल जो UPI ट्रांजैक्शन का वैल्यू है इट इज़ ग्रेटर देन 5% ऑफ टोटल UPI इकोसिस्टम उन्हें मल्टी बैंक मॉडल जो है उसके थ्रू UPI में वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं. और मिनिमम कितने स्पॉन्सर बैंक हो सकते हैं? 3 स्पॉन्सर बैंक्स मिनिमम रखने हैं और मैक्सिमम 10 रखना है. ठीक है, तो ये NPCI का रेगुलेशन आया था. तो अगर पेटीएम नया अगर 197 को मिल जाता है थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का स्टेटस तो दे विल हैव टू फॉलो दीज मैंडेट्स बाय द NPCI. तो अगर आप पेटीएम यूजर्स हैं देन यू हैव टू चेक योर UPI ID कि उनका आपका हैंडल कहीं @paytm तो नहीं है. और साथ ही यू नीड टू ऑल्सो कीप एन आई ओपन कि आने वाले टाइम में NPCI का क्या डिसीजन हो सकता है रिगार्डिंग द फ्यूचर ऑफ पेटीएम UPI एप्लीकेशन UPI सर्विसेज. सो दिस वॉज ऑल फॉर टूडेज वीडियो. मिलते हैं किसी और वीडियो में इसी तरह के इंटरेस्टिंग टॉपिक पे. तब तक के लिए कीप वॉचिंग ज़ेन स्टडी.